आणि परत एकदा आम्ही कॉट ऑफ फायनल्स वॉचमॅन ब्रदर्स वर्सेस अग्नि अवेंजर्स टॉस वन बाय अग्नि अवेंजर्स अँड डिसाइडिंग टू बॅट फर्स्ट. आता मॅक्झिमम टाइम्स सदांच पळयता आम्ही की टॉस जिंकून खंयची टीम आसा ती फिल्डींग घेता, पूण अशेंच बॅटींग ताणी फ्रेंड्स सर्कल टुर्नामेंटाच्या फायनलीक घेतली आणि ताणें एब्सोल्युटली म्हणटा तसो धुंवर केल्लो आणि सत्यजितान म्हाका दिसता 50 मारिल्ली. सो 130 कितें 8 ओवरीन काडिल्लो आनी भरपूर जाल्लो स्कोर. तशेंच आतां परत एकदां ताणें टॉस जिंकून बॅटींग घेतिल्ली आसा, कारण एक बरी अशी तांकां टार्गेट एक दवरलो जाल्यार म्हाका दिसता सांजचो जो बॉल आसा तो तितलो धांवना आनी तो बॉल धांवनाशिल्ल्या कारणान सिक्स मारपाचो तितलो डिफिकल्ट जातलो. सो बरें डिसिजन आसपाक शकता. जशेंच तांकां फायनली फ्रेंड सर्कल टुर्नामेंटा एक बरें डिसिजन आशिल्लें आल्विन आनी टिमीचें, तशेंच परत एकदां सेम डिसिजन एन्ड आय थिंक टीम मॅनेजर मस्ट हॅव डिसायडेड टू टेक बॅटींग ऑप्शन इफ दे हॅड वॉन द टॉस. आणि उदोवचे मॅन ऑफ द मॅच जो ताका मेळिल्ले आसात आल्विन, तो आता परत एकदा स्ट्रायकर. वी आर रेडी, यस अंपायर. आल्विन आणि इम्रान, सो म्हाका दिसता फॉल स्टार्ट, बॅट्समॅन वॉज नॉट रेडी. परत एकदा बरा बॉल, वंडरफुल बॉलिंग, बॉल ही वेंट फॉर द स्विच इट, बट ही वॉज स्मार्ट इनफ बॉलिंग डाउन द लेग साइड. सो फार सो गुड ही फ्रॉम द बॉलर्स ऑफ वाजेकर ब्रदर्स फ्रॉम वाजे, just getting singles of the first three balls. So both are very good sides, evenly balanced side. First over is a batting power play, total 5 overs game. Interesting quarter finals in prospect here of Junction Cricketers, and this is elegant shot, waited and waited, this man has ample of time and he waited for that ball and glided it in the extra cover region. Wonderful shot to give him confidence. This will get the ball rolling here for Agni Avengers. Score moves on to 7 with the top boundary. Going for the switch hit. So far he has gone in this tournament at least 3 or 4 times for the switch hit. Normally I have seen him clicking most of the time. Maybe it's the wicket or the ball is skidding or the ball is coming slow off the deck is troubling him little bit to play that switch it, but option was right, maybe the execution was not. This time he strikes it well, strikes it. Wonderful switch hit to end the over and take the score to 13 on the board without loss of any wicket. A great start, switch hit coming right at the right time. I always say good ideas always die unless they are executed properly. Here the idea was right and the execution was also proper. So 13 on the board is a good start for Agni Avengers. Second bowler. Extra man of Vajakar Brothers, please come in the commentary box to wealth man.
Anish. Anish is the bowler. Bowls very quick and very good. I've seen him recently concluded Kamakshi Sports and Cultural Club event where I was invited as a commentator, and I saw these most of the players very closely. Got good pace, this man, Anish. Told you, if he can bowl in that area consistently, slightly fuller even will be better, but he's a good bowler nevertheless. Alvin is the best batsman so far in this area, currently in top-notch form. So it's a very, very good battle between the bat and the ball. Let's see where Arvin can strike. He can strike it big as well. 6 runs over to it. Wonderful effort here from Somesh. Good timing of the jump. He has played at the highest level, one of the best level, that is under 19 cricket, under 23 for Goa in leather ball cricket. Somesh Prabhudasai, cousin of Suyash. Great stop and saved 5 runs for his side. That's the reason why fielding is the most important aspect nowadays. Otherwise, 5 extra runs should have been chased by Wajakar brothers. Clean ball back in the pavilion, Imran Mullah. The pace of Anish has done the job and getting the first wicket for his team. Wajakar brothers strikes. This is exactly the reason why that fielding effort should be held more, because it has kept Alvino off strike. Even the 6 was saved. That got Imran Mullah back on strike and Anish gets a wicket. If that was a 6, it would have been once again Alvino on strike, and Alvino with that 6 of the previous ball would have once again gone after Anish. That might be just an important juncture of this match. Small things in cricket plays a big role. That is how that is played by us, Somesh Prabhudasai, in this scenario. Next batsman, Tausu. Tausim Mullanawar and Tausu, and Badam song is being played, Kacha Badam. And Pakka Hua Badam is in the commentary box. Next to me is Shekhar Sir, who has planted this badam trees over here, and that's the reason why we are sitting under the shade. All thanks to him. No, it is not only me, the boys were also there. Yes, everyone was there, Selbai, but your role was very precious. And you have been doing that social work almost everywhere, but I have to take this name because now the trees have grown into small plants, have grown into wonderful trees, and we are sitting in the shade watching these matches very closely. This time, place it nice. This time, place it in the gap and gets a 6. Alvino, he is not bothered about the pace. He says, my pace of the bat, the swing of the bat is much quicker than what is delivered by Anish. Alvino strikes, the man in form for Agni Avengers. Once again ready against Anish. Rishai once again in the slot, and the ball has been hit in the same region. This time much higher and much further. Alvino is in a top notch red hot form at SAG Kurcharam against Wajakar brothers. Wonderful total posted on the board so far. And here comes one of the best bowlers, one of the best all-rounders of Goa, Hamir Gadekar. Comes in, best bowler or not, here comes Tausu, one of the best batsmen of Kurcharam, strikes against the best bowler of Goa. What a lovely shot. It is not the name that matters, it is the game that matters, and he's showing his game and shows that he's playing on the home ground, Tausu. Score
board rapidly moving on to 33. Percy will be once again ready. He knows exactly what Amir Gadekar is trying to do. Once again, a slower ball. Ball racing towards the fence, but fielder after it, and fielder stops it inside. Two runs taken. Are they going for the third one? Alvin wants a strike. Alvin going after the third one and completes it handsomely. Amir Gadekar under pressure in this tournament for the first time. No ball also signaled. Free hit, it will be one extra ball, one extra run, everything happening here, and Agni Avengers on the high, score rapidly moving on to 37 runs. This is big one, my God, goodness gracious me, this is the biggest six of the tournament. This is huge, this is long, this will have been even a six on Melbourne Cricket Ground. He's going for the switch hit. He's toying with the bowling of Amir Gadekar. He's just toying with him. Alvin plays. He's fearless. He's awesome. He's one of the best, and right now the best batsman of Kurcharam area. And once again, he wanted to strike it big. For no reason, he was adjudged the best batsman in the Kurcharam Premier League, organized by Lucky Boys, held recently this month. And once again, he's showing his class over here in this SAG Kurcharam. This time he bowled slightly wide. Percy thought that it is a ball in his slot on the legs, but dot ball in the end. Finally, an anticlimax here. Still a delivery to be bowled for Amir. Amir will have a huge sigh of relief seeing Alvino at the non-striker's end. This time in the air. No one going to take that. Are they going for the second one? No, says Alvin and Tosu. And what a lovely over. Very expensive here for Ajaykar brothers, but very, very effective here, and taking the score little with more pace in this third over. Score moves on to 49. Just one shot of 50 in the third over. Welcome Nilesh to watch this match, the batman of Kurcharam. He is always available at night or whatever is required. Welcome Samesh, this is in the air. Tosu, oh no communication. Absolutely no communication. This was an easy catch. This is like the mobile network right now nowadays. You are not able to connect to the person that you are calling. Miscommunication. Tosu strikes big, and the ball is in the gap and gets a boundary. This is why you should not drop a catch of a very good player like Tosu. He can butcher you all day long. This is turning and this is bleeding here at SAG Kurcharam for all the bowlers of Ajaykar brothers. Score moves on to 55. Right now, both men are hitting and hitting it crisply here. Let's see what Tosu has in store. Can he go for a six or a boundary? Tosu is as good on the leg side as he is on the offside. Somesh bowling from round the wicket. This time, outside edge, the fielder is placed, so we'll get only a single. It was slightly outside and also with a little bit more pace. Somesh
I've seen him bowling in the leather ball as well. He can generate quite a good pace in spite of being a spinner, just like how Anil Kumble used to bowl. This time firing it in on his legs, giving no room whatsoever. So with that single score, moves on to 57. So far a wonderful total posted here at this moment. This is very nicely fielded, but a half stop. A half stop will give single to Alvin and Tosu. Still one ball left in this over. A decent enough over since a boundary has come off this from the bat of Tosu. Score with the single moves on to 58. Inching closer towards that 61 mark. This is in the air. Who is going to take this catch? Catch taken, but nevertheless, a valiant and a bravado type innings here from Alvino Carvalho. The superstar from Kucharam has shown that this place belongs to the man who has the game, and he has shown big heart and big game in this quarterfinals for Agni Avengers. Where best players from Goa are playing and showcasing their talent. Here comes a view of Sheldon, Tiger of Sheldon, Satyajit. This is down the leg side. This should be an easy wide. They are going. Tosu says, I didn't see the ball maybe, and let us not take a risk. So it's a wide ball, extra delivery, let's not give a wicket, as Satyajit is not a great runner between the wickets. He's slightly hefty and he's got a weight, so he's better off hitting those sixes and boundaries other than scoring those singles. Maybe the ball ricocheting and hitting the eye of Amit. I hope he's alright. Clean ball, and Tosu is back in the pavilion, inside edge, and the bowler strikes. The bowler's name please. Bowler name please. Vishwajit. Take chances. Satyajit wants to take the strike. Cannot take chances because batsman of caliber of Amit, who plays and played many good innings on this ground, one of the best batsmen, will be playing along with Amir Gadekar and lots of other players. Somesh is there as well to hit those lusty sixes. A good strong side is Vajakar brothers. This is in the air. He has not timed it well. Amit underneath, and he takes an easy catch. And Satyajit cannot continue the form that he is in at the moment. Goes back in the pavilion without troubling the scorers. One more wicket going down of Agni Avengers.
Vishwajit of Shirada, and that was close enough. He wanted to go for that shot in the final leg region. There's a dot ball, very good over from Vishwajit, making a comeback here. Vajakar brothers from Shirada in this three. Vishwajit previous few overs were slightly expensive as Alvino was striking it crisply against them. Once again missing it, Alvino. Wonderful bowling here from the youngster Vishwajit, bowling dot balls and also taking wickets. Three dot balls against Viresh Nem. Viresh has not so far clicked in this tournament, both with the bat and also with the ball, where he was slightly expensive. Three sixes were scored against him because he has all the time. At least a few balls are left to make amends and get some sixes. This time he strikes, fielder is there and stops it inside and gives only a single. This is a very good area, running for the second run, and they get his second run quite comfortably in the end. And that will finish it up here for Agni Avengers. A very good total, a decent enough total has been posted on the board by Agni Avengers after completion of 5 overs. Through a valiant effort from Alvino Carvalho, striking it with a 3 sixes and a boundary. And also Tosu, who scored 10 runs. After completion of 5 overs, the score is 62 and 63 is the target here for Vajakar brothers in the related quota of 5 overs. So interesting match, very good match in prospect. So let's see who goes through to the semi-finals. Two teams already entering semi-finals are Satiri Cricketers from Kuchare Municipality, Dhiraj 11 from Osnora, Sakri Boys from Sakri, and now we are at the opportunity for one more team from Kuchare Constituency and also from Vajam Shiroda to enter into the semis. So from every nook and corner the teams have reached. Now opportunity for one more team here from South Goa to enter into the semi-finals. Two teams from North Goa has already reached. And I will take a break for today. Till then is bye from Harish Kakodkar's side. See you on Sunday for the semi-finals and the finals. And hoping to see a good clash between the bat and the ball in this quarter-finals. 63 is the target. And wishing both the teams good luck to enter into the semi-finals. Till then, handing over the mic to Krishna Devji all the way from Maharashtra. सिक्स थ्री जो कि इस वक्त लगभग 30-12 रन प्रति ओवर आपको बनाने पड़ेंगे मैच को जिससे पीछे सही सोच है आपके क्योंकि 30 गेंदे 10 छक्के मैच समाप्त लेकिन फिलहाल दो खिलाड़ी दिग्गज खिलाड़ी सामने से एक जो अभी तक इसका चेहरा मैदान पर देखने को नहीं मिला वो इस तरह से अभी तक है मैदान में मास्क पहनकर और दूसरा जो कि आज बल्लेबाजी में सक्षम है लेकिन एक आखिरी गेंद पर एक बड़ा शॉट मारा था मतलब दोनों के पास वो प्रतिभा है और दोनों टीमें अच्छी है मैदान में सोमेश एंड सर्वेश से जोड़ी मैदान पर सर्वेश जो कि स्ट्राइक पर रहेगा सोमेश माफ कीजिए सोमेश जो कि स्ट्राइक पर रहेगा अच्छी बैटिंग पहले मैच में सोमेश द्वारा ओहो पहली गेंद ताकत भरा शॉट हवा में लॉन्ग ऑन के ऊपर जा रही गेंद 6 रन के लिए पहली गेंद पर छक्का निकला पावर प्ले का पहला और लगभग 63 रन से पीछे 12 रन प्रति ओवर आपको बनाने पड़ेंगे मैदान पर और कम शब्दों में कहूं तो भाई 10 छक्के मैच समाप्त ये कम शब्दों में मैदान पर लेकिन मैच अच्छा है ऑन है मुकाबला बिल्कुल खेल अच्छा मैदान पर इस बार उड़ाया 6 रन के लिए
और अब दो दस में से दो मार चुके, आठ बचे अभी तक मैदान में। चलिए तीसरा फुल टॉस गेंद, फुल टॉस फुल लॉस है ये, छह रन के लिए। अच्छी बैटिंग भाई, बहुत बार कहते हैं कि गेंद बल्ले गेंदबाज गेंद को छुपा के लाते हैं, ये बल्लेबाज है ना सुबह से भाई ये मुंह छुपा ढककर आया, मतलब देखिए पूरा मास्क पहन कर आ चुका है, उनकी आंखें और बाल दिख रहे, बाकी सब उनके बल्ला दिखा रहा है, बाकी सब चित्र है ना वो बल्ला ही दिखा रहा है उनका, कि कहां पर वो गेंद मारे, क्या काबिल दिन में भाई, कल अगर सामने आ भी ना हम उसे पहचान नहीं सकते, सिर्फ फर्क इतना है कि आज जब ये बल्लेबाजी करेंगे तब उन्हें पहचानेंगे, मतलब क्या बैटिंग की, सवाल नहीं उस बल्लेबाजी का। तीन छक्के लगभग टोटल, अब थोड़ा सा धीमा लग रहा है, 18 रन पहले तीन गेंदों पर, अब यहां से 7 छक्के मैच समाप्त, कम शब्दों का खेल है ये, शॉर्ट टर्म पुल का शॉट मिस टाइम है, हवा में खेल और आखिरकार इस कैच को लपका गया मैदान पर और ये आउट मैदान पर। डीजे रुकिए, सोमेश आपके लिए बिल्कुल तालियां होनी चाहिए, सोमेश के लिए अच्छी बैटिंग, साला कि सोमेश थोड़ा सा रुकना था मैदान पर, लेकिन भाई थोड़ी सी देर हो गई, कैच हो गए आप, लेकिन अट्ठा जो मोमेंटम चाहिए था ना पहले ओवर में, जो चाहिए मैदान पर किसी भी टीम को, वो सोमेश ने प्राप्त कर दिया। अब बाकी का हम अमित नहीं है ना सामने से तैयार, वो राज्य का सबसे खतरनाक खिलाड़ी उनमें से उन्हें माना जाता है, एक पुणा जी आपने देखा कितना खतरनाक खिलाड़ी है, और इस खिलाड़ी को आज आप देख ही लीजिए भाई, क्या प्रतिभा इस खिलाड़ी में, हम जब भी तारीफ करते हैं ना इन खिलाड़ियों को ये खेलते हैं तो पता चलता है कि किन में क्या काबिलियत है, इनमें काबिलियत तो बहुत है, लेकिन जब भी खिलाड़ी खेले ना तो उनमें से बिल्कुल आप देख सकते हैं, क्रिकेट है ये, क्रिकेट में उतार चढ़ाव रहेंगे, फॉर्म होना ना होना ये क्रिकेट का हिस्सा रहता है, और आज अमित नाइक जो कि सामने से मैदान पर स्ट्राइक पर, 18 पहली चार गेंदों पर, थोड़ा सा सोमेश जल्दबाजी कर बैठा, ओह चलिए रन वहां पर भी बनेंगे, कॉल अच्छा गली पर निकली है, एक रन के लिए डिक्लेयर जोन में, जो कि लेग बाइस के रूप में जा चुके हैं रन, ये एक रन के साथ रन गति मैदान में पहुंची, टीम का टोटल अप 19 पर, और ये फर्क था सोमेश में, सोमेश तीन छक्के लग चुके थे, रन रेट अब ठीक ठाक था मैदान पर, इक्का दुक्का लेकर मैच को थोड़ा सा आगे ले जाते और बाद में फिर से अटैक करते इस एंड से, तो अभी बात बन रही थी, लेकिन शायद एंड आपका गलत नहीं था, लेकिन शायद शॉट गलत निकला, और रिवर्स किया अटैम्प्ट सुजीत का, खूबसूरत शॉट बाउंड्री लाइन के गेंद बाहर जा रही है 4 रन के लिए। भाई सोमेश ने ताकत दिखाई, इस बार ये खिलाड़ी नजाकत दिखा रहा है मैदान पर, ये ओवर लगभग 23 रनों का निकला मैदान पर, एक ओवर समाप्त 23 पर पहुंचा टीम का टोटल हिस्सा मैच में। ये मौका था मैदान पर, अमित नाइक को जीवन दान आपने दिया, मैं कहूंगा ऐसे कैच इस समय पर लेने चाहिए, क्योंकि अभी भी 39 रन गेंदे बची लगभग 23 मैदान पर, मतलब मैच में दोनों टीमें ऑन है, एबी 25 के माध्यम से मुकाबला आपको दिखा रहे यूट्यूब के माध्यम से, रोहित कुटकर जो कि इस वक्त कैमरामैन की भूमिका में, रोहित सराहना करनी पड़ेगी, पूरा दिन बैठना पड़ता है कैमरे में, और साथ साथ जो कि दूसरे भरत जो कि शॉट अप पुल का शॉट मारने का प्रयास करता, बल्कि बल्ले पर नहीं लगी भरत अक्सर जो कि इस वक्त अस्कर जो कि भरत, और ये आज एक बेहतरीन काम करते हुए इस एबी 25 के माध्यम से आपको मुकाबले का जो डिजिटल स्कोर है वो काम कर रहे हैं मैदान पर, अनिकेत हमारे साथ स्कोरिंग पर है इस मैदान में,
ओ टाइमिंग है, ताकत है, गैप है और शायद रन भी बनेंगे चार मैदान पर। चौबे के साथ एक बड़ा शॉट निकला मैदान पर। अब 10 रन प्रति ओवर आपको बनाने पड़ेंगे और टीम का कुल स्कोर मैदान पर 28 पर पहुंचा। क्या शुरुआत सोमेश ने की, ताबड़तोड़ हमला किया मैदान पर, सामने वाले खिलाड़ियों के लिए प्रेशर डाला और आखिरकार विकेट जरूर निकला लेकिन अपने खिलाड़ियों के लिए भाई एक अच्छा प्लेटफॉर्म मुकाम खड़ा कर दिया और उसी पर चलने का काम अब ये करते हुए मैदान पर, जो कि सर्वेश और अमित नाई की जोड़ी मैदान में। गेंदबाजी के मोर्चे पर वापस से, जो कि इस वक्त लाइन थोड़ी सी बाहर रखी, व्हाइट बॉल का इशारा, एक रन व्हाइट का इशारा अतिरिक्त खाते में बनता हुआ और कुल स्कोर मैदान में पहुंचा इस वक्त 29 मतलब 29 पर। क्वार्टर फाइनल का आखिरी मुकाबला, तमाम दर्शक इस मैच को देख रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, एबी यूट्यूब जो कि एबी जो कि 25 के माध्यम से आप ये मुकाबले देखते हुए मैदान पर। ओ चिप शॉट लेकिन हवा में, गलत शॉट मैदान पर, शायद मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई मैदान में, महिला मारने के लिए गए उसके बाद हल्का सा खेल हवा में मार बैठे, खिलाड़ी के हाथ में निकला और समीर सर इस मैच को देख रहे इस वक्त क्योंकि ये मुकाबला बिल्कुल अच्छा है। ओपनिंग जोड़ी निकल चुकी है, 29 पर पहुंचा टीम का टोटल खेल चलता हुआ दूसरे ओवर का। एक ओवर में, पहले ओवर में एक विकेट, दूसरे ओवर में एक विकेट, दूसरा ओवर अभी तक सिर्फ 5-6 रन का मैदान पर और अब मात्र नए खिलाड़ी जो कि एक ऑलराउंडर खिलाड़ी मैदान पर, आमिर जो कि मैदान पर। गोवा राज्य हो, कर्नाटक हो, सिंधुदुर्ग, महाराष्ट्र, हर जगह पर इसने अपनी गेंदबाजी से मंत्रमुग्ध किया। रत्नागिरी हो, मतलब हर जगह पर ने गेंदबाजी की और आज अपने सहायता एरिया में मैं कहूंगा बिल्कुल अच्छा मुकाबला। आज बल्लेबाजी के लिए दो विकेट के बाद निकले मैदान पर और पिच गेंद ऑन साइड पर मोड़ा गया गेंद को स्क्वायर लेग बाउंड्री पर एक रन के लिए। एक रन के साथ अमित नाइक आएंगे अब स्ट्राइक पर मैदान पर। तमाम दर्शक इनके बारे में नहीं जानते, जानते होंगे भी लेकिन सिंधुदुर्ग में एक वेंगुर्ला सुनील गावस्कर ने जो मैदान बनाया कैंप मैदान, उस पर सबसे लंबा छक्का, मतलब दो ही छक्के मारे गए प्रतियोगिता में और दो में से एक छक्का इस खिलाड़ी ने मारा। पूरे प्रतियोगिता में सिर्फ दो छक्के लगे, मतलब सिर्फ देखिए सिक्सर कितनी बहुत दूर थी, सिर्फ दो ही छक्के लगे उसमें से एक इसने मारा था और वो बल्लेबाजी कर रहे अमित नाइक, मतलब सर जी माइक्रोफोन के भी पीछे छक्का था, इतना दूर छक्का। ओहो बेमिसाल ताकतदर स्क्वायर लेग बाउंड्री के ऊपर से 6 रन के लिए। ये भी ग्राउंड छोटा लग रहा है मुझे बिल्कुल, मैं जानता हूं कि वेंगुर्ला का कैंप का मैदान सबसे लंबा छक्का और सिर्फ दो छक्के उस प्रतियोगिता में और दोनों में से एक छक्का इस खिलाड़ी और दोनों छक्के गोवा राज्य के खिलाड़ी ने मारे थे और इस वक्त छक्के के लिए गेंद निकल चुके हैं। टीम का टोटल स्कोर हो चुका है जो कि इस वक्त 36 पर, 36 पर, अंतिम 18 गेंदों का खेल बचा है और इसी के साथ सवा छक्का अमित नाइक के बल्ले से निकला इस प्रतियोगिता का। एक बार ताली बजे, सवा छक्का भी मारा अमित नाइक ने इस मैदान पर आज के दिन पर, तो मतलब दो दिन पर 100 छक्के निकले और सवा छक्का निकला, 100 छक्के पूरे हो चुके। सर जी दो ही दिन हो चुके, अगर ये प्रतियोगिता 5 दिन होती तो लगभग मुझे लगता 400 के ऊपर। ओवर में और अपने टीम को वापसी करने के सभी दरवाजे खोल के दिए, हालांकि विकेट सोमेश का निकल चुका है लेकिन भाई सदियां याद रखेंगे इस मैच को इस मैदान पर। ओ बड़ा शॉट हवा में, टाइमिंग है, ताकत है, ऑफिस ऑफिस खेला गया, ऑफ ड्राइव का एक बेहतरीन शॉट मैदान में 4 रन के लिए, एक खूबसूरत शॉट मैदान पर। इससे पहले छक्का निकला उसके बाद तीसरे की पहली गेंद पर चौवा निकला, क्या स्वागत किया गेंदबाज का, स्वागत में कमी नहीं रखते किसी के भी,
तो वेक्स ने भाई भरपेट स्वागत किया सभी का। अगर और कुछ पल रहते सुमेश तो डीजे आपके लिए काफी मौके थे शायद बजाने के लिए, लेकिन चलिए मौके आपको फिर भी मिलेंगे। फिलहाल दो खिलाड़ी दिग्गज सामने मैदान पर। फिर से हेलीकॉप्टर उड़ा है जरूर और जाएगा वो भी एक रन के लिए, हालांकि चलिए एक ही रन मिलेगा। वापस खेल मैदान पर, बिल्कुल अच्छा मैच मैदान में। लाइन थोड़ी सी बाहर रखी ऑफ टर्म के, लेकिन अच्छी लाइन, रन वहां पर भी नहीं मिलेंगे। अब टोटल 41 पर पहुंच चुका है, 63 का पीछा। लग रहा था शाम के समय पर 63 रन एक मुकाबला कड़क होगा, लेकिन मैं तो कहूंगा बैटिंग की तारीफ करनी पड़ेगी। जो विश्वास शुरुआत के पावर प्ले के ओवर में दिखाया गया, उस विश्वास के बलबूते पर अभी भी लगभग 22 रन चाहिए मैदान पर। यह थोड़ी सी बाहर जा रही है, वाइड बॉल का इशारा। एक रन निकलता बा, एक रन के साथ स्कोर में तब्दीली, 42 पर पहुंचा इस मैच में टोटल। और अब मात्र जिससे पीछे 21 रन क्या हो सकता, और यहां से दो ओवर बचे, मतलब मैच दोनों टीमों के पक्ष में। एक अगर और अच्छा हो जाए तो मैच फिर से गेंदबाजों के पक्ष में रहेगा, लेकिन अच्छा मुकाबला है। ऑन साइड पर बिल्कुल लाजवाब टाइमिंग है, स्कर्लेक बाउंड्री के ऊपर से ऑफ स्टंप के बाहर से सफल करके शॉट के लिए जगह बनाई, और ये काबिल इस खिलाड़ी की है। छक्का मारा मैदान पर, छक्के के साथ इस ओवर की लगभग शुरुआत, छक्के के साथ और इस ओवर की शायद तो अगली गेंद जो कि इस वक्त मैदान में, छक्के के साथ। अब खेल बिल्कुल विश्वास भरा हो चुका है, क्योंकि टीम का टोटल 48 पर पहुंचा। अमित नाइक ऑन स्ट्राइक मैदान पर, और यही होता है कि अमित जैसा खिलाड़ी आपके खेमे में हो तो सोमेश जैसे खिलाड़ी को लाइसेंस मिल जाता है बड़े शॉट मारने का, और वही देखने को मिला मैदान पर। क्या बैटिंग देखने को मिली, 5 छक्के अभी तक। फिर से वाह भाई वाह, ये तो बहुत दूर जाएगी 6 रन के लिए। क्या बैटिंग है ये, क्या ताकत है ये, और मिड विकेट के ऊपर से एक लंबा छक्का मैदान पर। टोटल 54 टीम का टोटल पहुंचा, 54 रन मैदान पर हो चुके, 63 रनों का पीछा। और अमित नाइक तेरा कमाल तू खुद जाने, हमें तो तेरा खेलते हुए कमाल लगता है। इस खिलाड़ी के पाले में जब भी गेंद आती है तो बहुत दूर जाने की क्षमता रखता है ये, और ताकत इसके पास बहुत ज्यादा है, किसी भी समय पर बल्लेबाजी करने की क्षमता रखता है ये। शॉर्ट टर्म गेंद, पुल का शॉट शायद बच गए, गेंद थोड़ी नीची रह गई मैदान में, और समाप्त हुआ इस वक्त इस खेल में तीसरा। 18 गेंदों का खेल समाप्त हुआ, 63 रनों का पीछा करती हुई इस मैच में टोटल 54 पर हो चुका है, और अब मात्र जिससे पीछे मात्र 9 रन की आवश्यकता इस मैच को। भी टू फाइंड के माध्यम से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और यह मुकाबला कभी भी देख सकते हैं। एक विस्फोटक मुकाबला, एक बेहतरीन मुकाबला, बिल्कुल अच्छा मुकाबला, दावेदारी का खेल मैदान पर, और वही खेल, वही नजाकत मैदान पर, वही गर्दी मैदान में। और अब 12 गेंदे, अब सिर्फ 9 रन की आवश्यकता मैदान पर। क्या मुकाबला सामने वाली टीम बचा पाएगी, जिनके सपोर्टर अब शायद है मैदान पर, लेकिन थोड़ा सा मैं कहूंगा ज्यादा छक्के लगे इस मैच में। फुल टॉस के ड्राइव किया गया इनको मिड ऑफ पर, एक रन के लिए 8 रन अब जिससे पीछे मैदान पर। सर जी हम पहले ही आते ही कह चुके हैं भाई, इतना बेहतरीन मैदान है, एक खूबसूरत मैदान, और जिस मैदान पर बड़े बड़े दिग्गज खेले गए, लेकिन अभी भी गोवा राज्य टीम, गोवा की टीमों का सबसे बड़ा नाम इस मैदान पर, क्योंकि क्षमता जो है ना इनमें वो कुछ अलग ही है, और आज उसकी पहचान आपको बहुत से खिलाड़ी दिखाई। लेकिन अमित नाइक को देखिए, एक छक्का और आपको देखने को सर जी मिलेगा, मेरा मानना है ये, आप देख सकते हो मैदान पर एक छक्का। ओह क्या बिल्कुल अच्छी गेंद, चॉप किया गेंद को एक रन के लिए। देखिए सम्मान किस तरह से दिया जा रहा है, अच्छी गेंद को सम्मान, खराब गेंद को इंतजार करते हैं और शॉट लगाते हैं। 7 रन जिससे पीछे मैदान में, 10 गेंदों का खेल मैच में, और अमित नाइक हमेशा खेल में बिजी रहना पसंद करते हैं। 3 छक्के अमित नाइक के बल्ले से निकले,
टोटल 20 रनों की एक लाजवाब बैटिंग मैदान पर, 21 रन की लाजवाब बैटिंग। बल्ले पर लगे, चाहे चलिए सेलिब्रेशन हो या दुख हो, लेकिन रन तो वहां पर मिलेगा, एक रन मिलता बा, 6 रन अब जिससे पीछे मैदान पर। एमएस धोनी का अंदाज उनका हमेशा रहता है छक्का मारकर मैच को समाप्त करने का, और यहां पर धोनी सर है सामने से, इस गांव के धोनी भी है, इस गांव के धोनी है धोनी सर जी, आज छक्का मारकर मैच को समाप्त करना पसंद करेंगे एमएस धोनी के अंदाज में। और इस पूरे एरिया के धोनी जिस नाम से लोग जानते हैं, इनको पहचानते हैं, इन्होंने मैन ऑफ द मैच दिया, वो भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे। वापस खेल मैदान पर, ओह बल्ले पर तो नहीं लगी उतनी ठोस, चलिए एक रन मिलता हुआ, 5 रन की अब आवश्यकता। छक्का कोई भी मारे, छक्का मारने के बाद जो नाम आएगा ना सिर्फ एमएस धोनी का होगा, नरेश वस्त जिस नाम से लोग उनको एमएस धोनी जानते हैं। अरे विकी नायक ने कह दिया बात में, भाई आप भाई कोई बोल नहीं सकता, इतना बड़ा दिग्गज खिलाड़ी वो आपके बारे में कह रहे, इसका मतलब भाई आप हो ऐसे। आखिरी 5 रन की आवश्यकता मैदान पर मैच को जिससे पीछे। फुल टॉस गेंद ऑन साइड पर, स्कोर लेग बाउंड्री पर खेला गया शॉट को, एक रन के लिए सिंगल के साथ अब आवश्यकता मात्र 4 रन की। टीम का टोटल स्कोर हो चुका है 59 पर पहुंचा, 4 रन की आवश्यकता मैदान पर। अमित नाइक ऑन स्ट्राइक मैदान पर, शाम सूरज ढले इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इनके पास वो ताकत है। ओ इस बार टाइमिंग नहीं इतनी है, लेकिन चलिए सिंगल मिलेगा, 6 गेंदों पर निकले हैं मात्र 6 रन इस ओवर में, और आवश्यकता अब जबकि मैदान पर अंतिम 6 गेंदे और मात्र 3 रन जिससे पीछे, 60 रन पर टोटल पहुंच चुका। अमित नाइक अपने निजी 22 रन पर खेलते हुए इस मैदान में। हरेश सर के साथ बहुत मजा है, 2 दिन लगभग अच्छे कमेंटेटर हरेश सर गोवा राज्य के, एक बेहतरीन जो कि इंग्लिश कमेंटेटर है, उन्होंने बीच बीच में हिंदी में भी अपनी कमेंट्री की, बेहतरीन काम कोकणी में भी की, और साथ साथ मैं जरूर ये कहूंगा कि इतने बड़े दिग्गज समझ के साथ एक मौका दिया अपनी कॉमेंट्री करने का, इसके लिए खास धन्यवाद। अंतिम 6 गेंदे बची है, 3 रन की आवश्यकता, शायद ये तो बड़ा शॉट मारना पसंद करेंगे। 22 रन अपने निजी टोटल में, 3 छक्के उस बल्लेबाजी में शामिल, तोड़फोड़ बल्लेबाजी मैदान पर। चेंज ऑफ पेस किया, वाइट बॉल का इशारा, अब 2 रन जिससे पीछे इस मैच में। 63 रन बिल्कुल ठीक ठाक थे मैदान में, लेकिन शुरुआत जो सोमेश ने की ना, पहली ओवर से पहली गेंद से अटैक किया, और वो अटैक लोगा थोड़ा सा महंगा निकला सामने वाले बल्ले गेंदबाजों के लिए। 2 रन जिससे पीछे है सामने से। ऑन साइड पर स्कोर लेग बाउंड्री पर खेला गया 1 रन के लिए, अब 1 रन मैच को जिससे पीछे, मतलब अब धोनी बनना आसान नहीं होगा, क्योंकि अब और शायद देखिए ये नहीं हो सकता यहां पर मैच को समाप्त करते हुए। बिल्कुल अच्छी, और मैन ऑफ द मैच का दावेदार कौन रहेगा, मेरा अंदाज यह है कि सर्वेश और अमित के बीच में लड़ाई होगी मैन ऑफ द मैच के लिए, सर्वेश और अमित जिन्होंने बेहतरीन बैटिंग की। अरे सर दीजिए क्या कहेंगे आप इस वक्त, हम आपके सोमेश ने मैन ऑफ द मैच का दावेदार सोमेश मैदान पर, एक और लगभग 1 विकेट, और जो शुरुआत थी मैदान पर दी लगभग 3 लगातार छक्के मैदान पर लगाए, उसके बाद इस मैच को आसानी से जीतना पड़ा, और 1 और 9 रन और 1 विकेट सोमेश मैन ऑफ द, भाई अब चेहरा देखिए भाई ये तो बिल्कुल लाजवाब दिख रहा है, सामने लोगों को बहुत जोरदार इसने मारा है। वाजेकर ब्रदर्स सेमीफाइनल दतली आयताराक, सो तुमका टाइम शेड्यूल दिल्लो आसा त्या टाइम शेड्यूलाचेर मात्शे बेगीन येयात, कारण 8 ओवरीची मॅच आसतल्यो, प्लीज टेक अ नोट, सेमीस 2 आनी फायनल, त्या त्या टायमार मात्शे तुमका दिला त्या टायमार सगळ्यांनी येवपाची गरज आसा, देव बरें करूं सगळ्यांत, सो आमी मेळटले तुमका परत आयताराक, टील देन मॅन ऑफ द मॅच अवॉर्ड दिता स्वप्नेश, जे वता सोमेश हाका,
समेश्वरम शिरोडा एक बड़ प्लेयर बड़ नामवंत खेलाड़ू गोय राज्याचं आणि अल्बिना मैन ऑफ द मैच जितलो संजीत अल्बिनो दोचे मैच एक बरे दमदार असो खेळ केलो त्याने अल्बिनाक ते प्राइज होता आणि हंगा मैच पोपा आयल्या बद्दल हांव यशाक देव बरे करू म्हणता सेकंड मैच असा ताजो रिपोर्टिंग टाइम 11:30 आणि फर्स्ट मैच असा ताजो रिपोर्टिंग टाइम 9:30 प्लीज टेक नोट म्हाका लाइव कोण पळयता तांकां 9:30 फर्स्ट मॅचीची रिपोर्टिंग टाइम आणि 11:30 ती सेकंड मॅच सेमीफायनल जातली ताजो 11:30 रिपोर्टिंग टाइम फायनल 2:30 चालू जातली प्लीज टेक नोट टिल देन देव बरें करूं सगळ्यांक आणि तुमकां मेळटलो आयताराक गुड नायट शुभरात्री शुभ खैर आणि सगळ्यांक देव बरी रात दिवं